ओके, ठीक है। Mhm. तो Yeah. इसमें देखो, कनेक्शन ओरिएंटेड में हम लोग क्या देख रहे थे? कनेक्शन ओरिएंटेड का फर्स्ट इस्टेब्लिश द कनेक्शन, देन सेंड इन्फॉर्मेशन, देन कनेक्शन रिलीज, उसके बाद से कनेक्शन रिलीज करता है। इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस वी हैव टू इस्टेब्लिश अ कनेक्शन बिफोर स्टार्टिंग द कम्युनिकेशन। ओके, कोई भी इंफॉर्मेशन भेजने से पहले हम पहले कनेक्शन बनाते हैं। व्हेन कनेक्शन इज established वी सेंड द मैसेज और द इंफॉर्मेशन एंड देन वी Mhm. रिलीज द कनेक्शन। ओके, तो इस टाइप के कनेक्शन को हम क्या कहते हैं? द कनेक्शन सर्विस इज मोर रिलायबल। ये क्या होता है? रिलायबल होता है, मोर रिलायबल Mhm. देन कनेक्शन लेस। वी कैन सेंड द मैसेज in connection oriented service if there is an error. Okay, if there is an error at the receiver and okay, अगर रिसीवर के पास कोई एरर आता है ना, कि मेरा क्या होता है, ड्रॉप हो गया, तो आपके पास इंफॉर्मेशन आता है कि दिस वीडियो या दिस मूवी कैन नॉट बी सेंड ड्यू टू दिस रीजन, आता है ना मैसेज। तो उस टाइप के एग्जांपल को हम कहते हैं टीसीपी। टीसीपी, ओके, Mhm. उस टाइप को हम कहते हैं टीसीपी। टीसीपी मीन्स होता है ट्रांसमिशन Transmission control protocol. कंट्रोल प्रोटोकॉल। ओके, ये प्रोटोकॉल्स होता है, और ये प्रोटोकॉल्स होता है, और ये टीसीपी क्या होता है इसमें? टीसीपी हम यूज हमारा होता है, ठीक है, ये हमारा रिलायबल होता है। टीसीपी में हम सबसे पहले कनेक्शन स्टेब्लिश करते हैं, ओके, देन Mhm. सेंड इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट हमारा आता है क्या? कनेक्शन ओरिएंटेड, कनेक्शन सॉरी, कनेक्शन लेस। तो कनेक्शन Yeah. लेस में हम क्या करते हैं? हम विदाउट विदाउट कनेक्शन स्टैब्लिश, सपोज ये मेरा सोर्स है, ये मेरा डेस्टिनेशन है, ओके, विदाउट Mhm. कनेक्शन बना, हम इसके साथ कनेक्शन बनाते नहीं हैं, ओके, हम सीधा क्या करते हैं? डेटा सेंड कर देते हैं। आपने क्या किया? आप वो देखते हो ना, जीमेल, जीमेल, Gmail, right. माइक्रोसॉफ्ट टीम, आप क्या करते हो? या टीम्स पे जाते हो, ठीक है, तो वो सॉरी, टीम्स क्या कर रहा हूँ, वो जीमेल पे गए, आपने क्या किया? यहाँ पे लिखा हाय, ठीक है, हाय अनिश, और ये इन्फॉर्मेशन ऐसे लिख दिया आपने। आपने क्या किया? सेंड कर दिया, सेंड कर All दिया। right. आप सेंड Mhm. करते हो तो आप ना अनिश के साथ कोई कनेक्शन नहीं बनाते हो, आप मेरे साथ कोई कनेक्शन नहीं बनाते हो, आप सीधा इन्फॉर्मेशन लिख के सेंड कर देते हो। अब आपने तो सेंड कर दिया, अब ये जो मेल है, अनिश को क्या रिसीव हुआ या नहीं हुआ, इसका एक्नॉलेजमेंट आपको नहीं मिलता है। मिलता है आपको? नहीं मिल रहा है। नहीं मिल रहा ना। ना, सेंट में अगर जाएंगे तो तब जाके सेंट बताएगा, बस उतना ही। हाँ, उतना ही बट बताएगा कि हाँ, उतना ही बताएगा कि ये सेंड हो गया। ओके, हो सेंड में, गया। हाँ, सेंड में जाके देखोगे तो दिखाएगा कि हाँ सेंड हो गया, ठीक है। बट क्या इसको इसने रिसीव किया, इसने देखा कि नहीं देखा, रिसीव किया, वो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं पता चलता है, करेक्ट। राइट। तो इस टाइप के कनेक्शन को हम कहते हैं कनेक्शन, लेस। कनेक्शन लेस कहते हैं, ठीक है, कनेक्शन लेस कहते हैं। और इसको हम कहते हैं यूडीपी, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, नीचे लिखा होगा, ओके। एक बार ठीक है, यूजर डेटाग्राम यूजर प्रोटोकॉल। डेटाग्राम प्रोटोकॉल। अब देखो, इट इज सिमिलर टू पोस्टल सर्विस, ओके, राइट। इट इज सिमिलर टू पोस्टल सर्विस। पोस्टल सर्विस क्या होता है कि आपने उसमें डाल कोई दिया। पोस्ट में बस डाल दिया, वो वो कब भर दिया जाएगा, और कब जाएगा, कब नहीं जाएगा, ठीक है, हैं, वो आपको पता नहीं चलता है, राइट। करेक्ट। As it carry the full address, whether the message letter is to be carried. Each message is routed independently from source to destination. The order of message sent can be different from other receiver. Okay. In the connectionless, the device is transfer in one direction from source to destination. ये one direction होता है, from source to direction, without checking that destination is still there or not. मैंने क्या बोला था मेल में? कि पहले हम कनेक्शन बनाते नहीं हैं, ठीक है, विदाउट कनेक्शन, हम विदाउट कनेक्शन इसके साथ नहीं बनाते हैं, और हम भेज देते हैं डेटा। तो यही बोल रहा है यहाँ पे वन डायरेक्शन फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन
okay, without checking that destination is still there or not. Okay, if it is prepared to accept the message, authentication is not needed in this. ठीक है, जो authentication जाता है ना, जी। ये जो ऑथेंटिकेशन जाता है, ऑथेंटिकेशन जैसे बताया था ना मैंने, कनेक्शन बनाने के लिए आप क्या करते हो, इसके साथ कोई वो भेजते हो ऑथेंटिकेशन, तो ये क्या करता है यहाँ पे, एक्सेप्ट करता है या डिनाई का ऑप्शन आता है। एक्सेप्ट किया तो कनेक्शन बन गया, डिनाई किया तो कनेक्शन ड्रॉप हो गया, राइट। करेक्ट। तो यहाँ पे कनेक्शन इज नॉट नीडेड। देखो एप्लीकेशन ऑथेंटिकेट, ये ऑथेंटिकेशन इज नॉट नीडेड इन दिस एग्जांपल ऑफ कनेक्शन लेस सर्विस इज यूडीपी। इस टाइप के कनेक्शन को हम यूडीपी कहते हैं, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। इसके पास रिसीव हुआ बट आपके पास कोई भी एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलेगा, नहीं पहुंचा। राइट। नहीं पहुंचा। राइट। अब यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन है जो कि डिफरेंस दिखाया है। डिफरेंस बिटवीन कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस एंड कनेक्शन लेस सर्विसेज। इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस ऑथेंटिकेशन इज नीडेड व्हाइल कनेक्शन लेस सर्विसेज डज नॉट नीड एनी ऑथेंटिकेशन। ठीक है, पहला ऑप्शन समझ गए आप। ठीक है, राइट। सेकंड ऑप्शन इसमें तो ये है कनेक्शन बनाना पड़ता है और दूसरे में नहीं बनाना पड़ता है। सेकंड ऑप्शन है इसमें कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल। कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल जो कि होता है टीसीपी प्रोटोकॉल, मेक अ कनेक्शन, पहले कनेक्शन बनाना पड़ता है, देन चेक द वेदर मैसेज इज रिसीव और नॉट एंड सेंड अगेन इफ एनी एरर ऑकर। ठीक है, व्हाट्सएप व्हाट्सएप देखे हो ना आप, व्हाट्सएप, हाँ। आप व्हाट्सएप। व्हाट्सएप किसी को करते हो, ठीक है, तो अगर उसका डेटा ऑफ है दूसरे वाले पर्सन का, तो सिर्फ सिंगल, सिर्फ क्या होगा आपके पास, ऐसे क्या होता है, ऐसे टिक करके आता है, सिंगल टिक, ऐसे सिंगल टिक आता है ना, सिंगल टिक ऐसे आता है। करेक्ट। अगर करेक्ट। अगर उसने देख लिया, ठीक है, तो आपके पास ब्लू टिक आता है ऐसे दो, व्हाट्सएप में करेक्ट। आता है ना। तो राइट। ये ब्लू टिक साइन क्या रीड। करता है, ये इंडिकेट करता है कि जो आपने इंफॉर्मेशन भेजा, ठीक है, तो यहाँ जो लड़का है इसने क्या किया, इंफॉर्मेशन देख लिया है, इसका मतलब आपको क्या मिला, एक्नॉलेज, एक्नॉलेजमेंट मिला। राइट। राइट। ओके, एंड कनेक्शन सर्विस प्रोटोकॉल डज नॉट गारंटी अ डिलीवर। ओके, ये है कनेक्शन, यहाँ से देखो आप, अच्छा। कनेक्शन लेस सर्विस प्रोटोकॉल डज डज नॉट नॉट गारंटी गारंटी। अ डिलीवर। इसकी कोई गारंटी नहीं है कि मेरा जो डेटा है, ठीक है, इस लड़के ने यहाँ पे, ठीक है, डेटा भेजा, तो इसको डेटा जो है वो रिसीव हुआ या नहीं हुआ, इसकी कोई या नहीं गारंटी हुआ। नहीं है, नहीं राइट। है। राइट। या वो कब तक रिसीव होगा ये भी कोई नहीं। जैसे पोस्टल वाला जो मैंने एग्जांपल दिया था, ठीक है, कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस इज मोर रिलायबल। ओके, कनेक्शन ओरिएंटेड जो है, ओके, कनेक्शन ओरिएंटेड जो कि टीसीपी, ये क्या होता है, रिलायबल होता है। ओके, मोर रिलायबल देन कनेक्शन लेस। कनेक्शन या। ओरिएंटेड सर्विस interface is stream based on stream based, and connection less is message based. ओके। ओके, बस, तो हमारा यहाँ पे पूरी टॉपिक फिनिश हो गया, राइट। पूरा पूरा फंडामेंटल, अगर आप इसमें, मैं आपको ये जो डेटा है ये मैं शेयर करूंगा। ये हाँ, ये सेंड कर देना, मैं इसको गो थ्रू कर लूंगा। हाँ, आ, आप इसमें देखोगे तो हमने क्या क्या इसमें कवर किया। इसमें बेसिक ऑफ नेटवर्क में ये पूरा बेसिक होता है, ठीक है, बेसिक ऑफ नेटवर्क, राइट। बेसिक ऑफ नेटवर्क में नेटवर्किंग क्या होता है, ठीक है, टोपोलॉजी, टोपोलॉजी में बस, रिंग, स्टार, मेश टोपोलॉजी, ट्रांसमिशन मोड जैसे कि सिंपलेक्स, फुल, हाफ, डुप्लेक्स, ट्रांसमिशन मोड, लाइन कॉन्फ़िगरेशन, कंप्यूटर नेटवर्क, लाइन कॉन्फ़िगरेशन, किस किस टाइप के लाइन कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास होते हैं, जैसे पॉइंट टू पॉइंट, पॉइंट टू मल्टीपल, राइट। सेकंड आपका आता है ट्रांसमिशन मीडियम इन कंप्यूटर नेटवर्क। ट्रांसमिशन मीडियम यानी कि एक डिवाइस को दूसरे डिवाइस में जोड़ने के लिए हमारे पास ट्रांसमिशन मीडियम कौन से होते हैं, वो हमने पढ़ लिया। वायरलेस, वायरलेस होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेटिक वेव से होता है, ठीक है।
सेकंड आपका वायर्ड जो होता है, तो वायर्ड आपका होता है ईथरनेट, फाइबर केबल और कोएक्सल केबल। ओके, राइट। ये होता है। ठीक है, सेकंड्स आपका कम्युनिकेशन नेटवर्क। कम्युनिकेशन नेटवर्क जो है, ये कम्युनिकेशन नेटवर्क आपका लैन, ओके, वैन मैन मैन, ओके। और मेट्रोपॉलिटन। वैन। ओके, वैन हो गया। ठीक है, आपका ईथरनेट, ये भी हमने पढ़ा। ईथरनेट कौन सा, अनसिल ट्विस्टेड पेयर होता है। ठीक है, ट्विस्टेड पेयर होता है। अब एक चीज मैं आपको इसमें और ये बता देता हूँ। ठीक है, अब इसके कलर कोडिंग पढ़ लेते हैं। ठीक है, 10 मिनट में हो जाएगा कलर कोडिंग। कोई बात ठीक है, नहीं, ओके, टाइम है ना आपके पास? हाँ मेरे पास तो फुल है, आपके पास ठीक ही है, है। मैं तो जितना जल्दी फास्ट जगह है अच्छा ही है बाबा में। कलर कोडिंग देख लेते नो हैं। प्रॉब्लम। ठीक है, आरजे, सॉरी, RJ45। ठीक है, इमेज दिखाता हूँ आपको। RJ45 कनेक्टर कैसे होते हैं, ये होते हैं कनेक्टर। ठीक है, ओके। ये जो कनेक्टर है, ऐसा देखा होगा आपने कनेक्टर, राइट? हाँ ये देखा मैंने। मैं दिखाई देता हूँ। ठीक है, ये कनेक्टर होते हैं, इस टाइप के कनेक्टर होते हैं। ये देखो, ओके। ये केबल लगी है ना, ये कनेक्टर है RJ45। इसमें कितने पिन होते हैं, 8 पिन होते हैं। ओके, 8 पिन होते हैं। ये RJ45 के कनेक्टर होते हैं। अभी लेटेस्ट यही है ना? हाँ, देखो, RJ45 के ओके। कनेक्टर्स ये होते हैं। ठीक है, इधर और अच्छा, कोएक्सियल केबल, ये कोएक्सियल केबल होते हैं। ये मैंने बताया था ना, ये कोएक्सियल केबल राइट, होते हैं। इस बताया टाइप के था। कोएक्सियल केबल होते हैं, ये इसके कनेक्टर्स होते हैं। ओके, जो आपके डिश टीवी में लगते हैं, केबल टीवी में लगते हैं, इस टाइप के, राइट? या। ओके, सेकंड्स आपका होता है ऑप्टिकल फाइबर केबल। ये ऑप्टिकल फाइबर केबल्स होते हैं। ठीक है, ये जो इसके होते हैं, ठीक है, ये इसके वो होते हैं, पोर्ट्स, कनेक्टर होते हैं। ये ये देख रहे हो, ये या कनेक्टर होते हैं, इसको हम कहते हैं समझिए, मैं एल फाइबर सी एच फाइबर एफ सी एल सी। हाँ, FCLC, इसको फाइबर पैच कोड बोलते हैं। ठीक है, ये जो है पैच देखो, कोड बोलेंगे इसको। हाँ, पैच कोड। देखो, ये जो है ना, ये डुअल है, ये मल्टी मल्टी फाइबर है। अगर ऐसा सिंगल होगा, ठीक है, सिंगल भी आता है इसमें, जैसे ये सिंगल है, तो ये सिंगल मोड है, ये सिंगल मोड है। ये ऐसे डबल होते हैं ना, तो ये डुअल डुअल मोड हो जाते हैं। अब देखो, ये ऐसे फाइबर ऐसे बिछते हैं, ये जो है ना ऐसे, इसके अंदर ऐसे, ये शीशे की होती है। अगर आपने क्या किया, ये दिख रहा है, ऐसा डॉट डॉट दिख रहा है, डॉट डॉट, इसके अंदर ना, हाँ फाइबर हाँ, के अंदर, मैंने देखा है। अगर अगर आप किसी एक डिवाइसेस में फाइबर लगा दो, वो पोर्ट चालू है, वो ऑन है, उसमें लगा दो, और दूसरी केबल पे ना ऐसे अंधेरा करके, ठीक है, इसके अंदर लाइट देखोगे, सक्सेस। इसके अंदर अंधेरा करके देखो ना, तो लाल कलर की लाइट जलती है। राइट। लाल कलर, हाँ, लाइट ट्रैवल करती है। हाँ, लाल कलर की लाइट जलती है। ठीक है, ये फाइबर केबल है। या। ओके, ठीक है, अब इसमें हमारा बचा था कौन सा टॉपिक, ईथरनेट का, राइट? ईथरनेट केबल्स जो होते हैं, वो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हम लोग आते हैं। ठीक है, अब मेरा जो ईथरनेट केबल्स है, ओके, ईथरनेट केबल्स जो हैं वो कितने टाइप्स को होते हैं, जो केबल होते हैं, ठीक है, उसमें ईथरनेट, देखो, फर्स्ट हमारा आता है स्ट्रेट केबल। सेकंड होता है क्रॉस ओवर केबल। थर्ड होता है रोल ओवर केबल। ओके, ये हमारे होते हैं केबल्स होते हैं।
तो कितने टाइप्स के आते हैं अपने पास? तीन ही? तीन। ओके। हम्म अब जो स्ट्रेट केबल होते हैं, वो मेरे स्ट्रेट केबल कहाँ यूज होते हैं? स्ट्रेट केबल होते हैं ये बिटवीन द डिफरेंट डिवाइस। ओके। अब मेरे पास नेटवर्क डिवाइस कौन कौन सा होता है? नेटवर्क डिवाइस मान लो कि मेरे पास होते हैं यहाँ पे नेटवर्क डिवाइस। ओके। राउटर, स्विच, ओके, हम्म हम्म हब, ब्रिज हम्म होता है, ओके, ब्रिज, ये सब, एंड एक्सेट्रा, और भी डिवाइसेस होते हैं, ठीक है। अब सपोज मेरे हम्म पास स्ट्रेट केबल है, तो स्ट्रेट केबल मैं कहाँ यूज करूंगा? राउटर, सिंगल वर्ड लिखूंगा, राउटर टू स्विच, ओके, स्विच टू हब मान लो, या ब्रिज। यहाँ पे हम स्ट्रेट केबल यूज करते हैं। क्रॉस ओवर केबल हम वहां यूज करेंगे जहाँ पे सेम डिवाइस होगा, लाइक राउटर टू राउटर, ओके, स्विच टू स्विच, ओके, है। यहाँ भी हम यूज कर सकते हैं हब टू हब, या ब्रिज टू ब्रिज, ओके। बट आप अगर रियल सिनेरियो में काम करोगे ना, तो आप दो राउटर के बीच में ना, दो राउटर के बीच में आप दो राउटर के बीच में आप क्या, ये वाले केबल भी यूज कर सकते, सॉरी, यहाँ पे ना, ये वाले केबल भी यूज कर सकते हो, ओके। जैसे कि समझ में नहीं आया। रियल रियल टाइम में हमको देखो स्ट्रेट रियल केबल टाइम यूज कर सकते हैं? देखो रियल टाइम में क्या, आप रियल सिनेरियो में आप कंपनी में काम कर रहे हो, ठीक है। तो मोस्ट मोस्ट हम्म मोस्ट मोस्ट ऑफ द कंपनी में क्या होता है कि आपके पास क्रॉस ओवर केबल ना क्रॉस नहीं ओवर होते, केबल्स। नहीं होते हैं, ठीक है। आपके पास ओके, ऑलवेज क्या होता है, हमेशा आपका स्ट्रेट केबल होता है, तो आप स्ट्रेट केबल। स्ट्रेट केबल राउटर टू राउटर यूज कर सकते हो, नो इशू। ओके, राउटर टू राउटर दोनों यूज कर सकते हैं हाँ। स्ट्रेट केबल? हम्म। ओके ओके ओके, ठीक है। ओके। ओके। इसकी मैं कलर कोडिंग बताऊँ। और जो होता है रोल ओवर केबल, ओके, रोल ओवर केबल जो होता है, ये मेरा होता है, रोल ओवर केबल को हम कंसोल केबल बोलते हैं, ओके। अच्छा, रोल ओवर को कंट्रोल केबल बोलेंगे? कंसोल केबल बोलते हैं। इसका जो होता है, रोल ओवर केबल होता है, ये हम क्या, ऑलवेज हम किस में यूज करते हैं? आयोस लोड करने के लिए, ठीक है। आयोस जो होता है लोड करने के लिए होता है, ओके। जैसे कि अपग्रेड करना हो, डाउनग्रेड करना हो, ठीक है, वर्जन, आयोस का वर्जन, तो हम यूज करते हैं, राइट। हम्म अब हम इसमें पढ़ेंगे इसके कलर कोडिंग, ठीक है, ओके। राइट। तो हम इसके पढ़ते हैं कलर कोडिंग। पहले कलर कोडिंग पढ़ेंगे स्ट्रेट केबल के, राइट, स्ट्रेट केबल के। इंटरनेट पे सर्च करके मैंने ये बताया था कि बैक जाओ आप, ये कलर कोडिंग होते हैं, ओके, हम्म ये कलर कलर कोडिंग होते हैं, ठीक है। RJ45 में 8 पिंस होते हैं, ये कलर कोडिंग होते हैं। तो कलर कोडिंग इसके कैसे होते हैं स्ट्रेट केबल के? इसमें मेन मेन देखो, मेन देखो आपका क्या होता है, यहाँ आप आओ, ठीक है। 8 पिन होते हैं, तो मैं इसका 8 पिन बनाऊंगा, राइट। हम्म सपोज ये RJ45 है, हम्म ये RJ45 है, यहाँ पे नंबरिंग करता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, ठीक है। ये पिन हो गए, ओके। मैं ऐसे कर देता हूँ, ये भी समझ में आ जाए, चलो ये पिन हो गए, 8 पिन हो गए ना, 8 पिन, हम्म ठीक है। ये एक साइड है केबल का। और यहाँ पे एक RJ45 है। एक केबल में दो साइड होता है ना, तो दो साइड भी RJ45 राइट। होते हैं, ठीक। हम्म 1 2 3 4 5 6 हम्म 7
8। हम्म, ठीक है, ये हम्म, एक दूसरे से ऐसे कनेक्टेड है। ठीक है, अब इसमें हम क्या पढ़ रहे हैं, पहला पढ़ रहे हैं कौन सा, स्ट्रेट केबल। ओके, स्ट्रेट केबल की कलर कोडिंग पढ़ेंगे। तो हमारे पास कलर कोडिंग 4 कलर है। ठीक है, 4 में हर एक का व्हाइट के साथ कॉम्बिनेशन है। ठीक है, तो 4 और 4 8 हो गए, राइट। हम्म, अब स्ट्रेट केबल हमारा क्या होता है, स्ट्रेट केबल होता है वो 1 to 1 डायरेक्टली कनेक्टेड होता है। ठीक है, अच्छा। जैसे ये 1 to 1 ऐसे कनेक्टेड होगा, ये इसके साथ ऐसे कनेक्टेड होगा, 1 to 1 कनेक्टेड। ठीक है, सी के साथ अच्छा, 5 to 3 to 3, 4 to 4, 5 to 5। 4 to 4 5 to 5। अब देखो, जो RJ45 में होता है, वो इंटरनेट का डेटा जो ट्रेवल करता है, वो इस 4 पिन से ट्रेवल करता है। ठीक है, पहला आपका 1 2 3 एंड 6। ओके, तो जो 1 और 2 होता है, हाँ। ये होता है 1 और 2। ठीक है, और ये जो होता है 3 और 4, तो ये क्या करता है, डेटा ट्रांसमिट। ओके, और ये क्या करता है, डेटा रिसीव। रिसीव। ओके, अब ठीक है, 1 2 3 राइट। 4, इससे डेटा ट्रांसमिट होता है, डेटा रिसीव होता है। सपोज इस साइड का आप देखो, आप एक चीज ये समझना, देखो ये 1 और 2 क्या कर रहा है, डेटा भेज रहा है किसके पास, इसके ट्रांसफर। पास। ठीक है, ये मान लो कि एक साइड है, ये उसका 2 केबल है। ठीक है, तो ये 1 साइड है और ये 2 साइड है। तो 2 वाला मेरा क्या कर रहा है, दूसरे साइड वाला, ठीक है, केबल के दूसरे साइड वाला 1 और 2 से डेटा भेज रहा है। तो जब 1 और 2 से डेटा हम्म, भेज रहा है, तो ये मेरा क्या बनेगा, ये 1 और 2 मेरा क्या होगा, रिसीव करेगा रिसीवर डेटा। बना, रिसीवर बनेगा। ओके, राइट। रिसीवर बना। ठीक है, राइट। अब यहाँ देखो 3 और 4 ये क्या कर रहा है, डेटा रिसीव सेंड कर कर रहा रहा है। है। रिसीव, अच्छा। ये रिसीव कर रहा थ्री है ना, और ये फोर या 3 या और सॉरी 3 और 6, 3 और 6 सॉरी 3 और 6 मेरा डेटा रिसीव कर रहा है। तो यहाँ का ये 3 और 6 ये क्या हो जा, ट्रांसमिट करेगा। ओके, ओके। सपोज देखो, आप इस केबल से मान लो ये एक साइड है। ठीक है, ये डेटा तीसरे केबल से और 6 नंबर के केबल से ये भेज रहा है। तो ये तो ट्रांसमिट कर रहा है, तो दूसरे साइड वाला रिसीव भी करेगा ना, किसी एक करेक्ट। साइड से ट्रांसमिट होगा और किसी एक साइड से रिसीव करेगा, करेगा ना। फिर क्या करेगा, डेटा को इसने क्या किया, अपने सिस्टम के अंदर इन किया। ठीक है, और फिर इसके पास से कोई डेटा अगर भेजना है, तो ये क्या करेगा, टू 1 और 2 से डेटा भेजेगा। तो जब भी ये 1 और 2 से डेटा भेजेगा, तो दूसरे साइड का रिसीव करेगा ना। ऐसा तो नहीं है कि ये 1 और 2 करेक्ट। से ट्रांसमिट करे और ये भी ट्रांसमिट करे, ऐसा नहीं होता है, करेक्ट। राइट। ये होता है। और बाकी जो होते हैं 4 5 7 8, ये हमारा क्या होता है, वो आपने देखा है, PoE, पीओई राइट। इथरनेट। पीओई का मतलब होता है पावर पावर ओवर इंटरनेट। ओवर ईथरनेट। इंटरनेट या। ईथरनेट, ठीक है, ओके। पावर ओवर ईथरनेट। तो पावर ओवर ईथरनेट का होता है, तो इसके साथ हम क्या करते हैं, ये ऐसे कनेक्टेड होता है। ओके, एक, दो, तीन। ठीक है। ठीक है, इसके साथ क्या होता है, चार। इसके साथ हम इलेक्ट्रिकल पावर, ओके, इलेक्ट्रिकल पावर हमारी जाती है। सपोज ओके। आजकल हम लोग कैमरा यूज करते हैं, राइट। तो कैमरा को हम अलग से करेक्ट। पावर देते हैं। कंपनीज के अंदर कैसे होता है, कंपनीज के अंदर मेरा होता है कि मैं यहाँ पे, मेरा ये डेस्क है। ठीक है, ये हम्म, मेरा हम्म, ये ऐसे डेस्क है। ठीक है, हम्म, यहाँ हम्म, नीचे से कोई यहाँ से पोर्ट आ रहे हैं, वायर से किसी स्विच से यहाँ से अटैच हुआ। आपका क्या है, पहले यहाँ पे, ठीक है, टेलीफोन डिवाइस है, फिर आपका यहाँ पे बड़ा सा पीसी लगा हुआ है। ठीक है,
पीसी लगा हुआ है। आप क्या करोगे, टेलीफोन के अंदर, फोन के अंदर सिस्को का फोन हो, एल्काटेल का फोन हो, ठीक है, हार्ड फोन्स होते हैं, इसके अंदर क्या दो पोर्ट्स होते हैं, ऐसे दो पोर्ट्स होते हैं। करेक्ट। आपने यहाँ से केबल आया, पहला केबल आपने टेलीफोन के अंदर अटैच किया, ठीक है, टेलीफोन के अंदर अटैच किया तो इसको इसको हम इस टेलीफोन को क्या हमें इलेक्ट्रिकल पावर देनी होती है ना, तो अलग से नहीं देते ना हम लोग अलग से नहीं देते हैं। तो इसके साथ नहीं क्या है, देते। ये इन सब केबलों के साथ पीओई। हैं, ये पीओई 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 होता है। और आजकल हमारे पास पीओई स्विचेस भी आते हैं, करेक्ट। ठीक है। पीओई तो स्विचेस। हाँ, तो ये हमारा क्या हुआ, टेलीफोन अप हुआ, इसके साथ डेटा यहाँ से इन किया, ठीक है, इसके साथ, और फिर दूसरे पोर्ट से हम अपना पीसी भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो मेरा एज अ टेलीफोन भी चल रहा है, ठीक है, टेलीफोन से किसी को हमको फोन करना हो तो हम बात कर लेते हैं, यहाँ से इंटरनेट को रीच करना है तो इंटरनेट को रीच कर लेते हैं, अपना काम भी कर लेते हैं। तो ये होता है हमारा पीओई। ओके, करेक्ट। ठीक। अब हम इसमें अब इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक, इतना समझ में आया ना कि डेटा मेरा कैसे हाँ हाँ, मैं ट्रांसमिट समझ होगा, गया। 1 2 3 और 6 से डेटा, इंटरनेट की डेटा हमारे रिसीव होती ट्रांसमिट होगा, बाकी इनसे पीओई का हम काम करते हैं, ठीक है, पावर ओवर इंटरनेट हम किसी डिवाइस को वो देते हैं, इलेक्ट्रिकल करेक्ट। पावर जाती है, फोर जैसे फाइव सेवन एट। हाँ, जैसे कि मान लो आपको आपने क्या किया, आपने घर में आजकल वो आता है, अब पहले लोग कोएक्सियल केबल यूज करते थे, अब इंटरनेट के थ्रू आप कैमरा, आप घर से, या आपका पूरा घर है, ठीक है, आपको सिक्योरिटी, यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, ठीक है, आप कहीं बाहर ट्रेवल कर रहे हो तो आप इंटरनेट के थ्रू ना अपना घर देख सकते हो कि घर में कोई चोर वोर तो नहीं घुसा है, चाहे कुछ भी घुसा है, तो आप अपनी घर की पूरी रिकॉर्डिंग आप लाइव देख सकते हो फोन पे। किसके थ्रू देखते हो, इंटरनेट के थ्रू। तो वहां पे जितने भी ये कैमरास लगे होते हैं, चाहे डोम कैमरा होते हैं, बुलेट कैमरा होते हैं, ये सारी कैमरे जो लगे होते हैं, वो करेक्ट। आजकल कौन से आते हैं, हमारे पीओई आते हैं, पावर ओवर इंटरनेट वाले आते हैं, करेक्ट। या। राइट। ओके, तो ये स्ट्रेट केबल का था। अब स्ट्रेट केबल की कोडिंग करते हैं, कलर कोडिंग, ठीक है, स्ट्रेट केबल की कलर कोडिंग करते हैं। तो मैं कलर कोडिंग के लिए पढ़ता हूँ यहाँ पे। ओके, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8। ओके, ये हो गया। Okay, अब इसकी हम लोग कलर कोडिंग करेंगे। ओके, ये हम कौन सा हमारा स्ट्रेट स्ट्रेट थ्रू। या। केबल, स्ट्रेट केबल। ठीक है, कलर कोडिंग करते हैं, ठीक है। तो कलर कोडिंग में पहला हमारा क्या आएगा, ऑरेंज, ऑरेंज एंड व्हाइट, ठीक है। तो 1 to 1, ठीक है, 1 to 1 हमारा क्या जाएगा, ऑरेंज एंड, मैं इसमें थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ व्हाइट, समझ में आ रहा है ना। करेक्ट। ये मेरा क्या हो गया, ऑरेंज व्हाइट, ठीक है, ओके। ये ऑरेंज है ना, हाँ ये हाँ। सेकंड में मेरा आ जाएगा ऑरेंज, ये अच्छा। ऑरेंज, ऑरेंज ये था क्या, ऑरेंज, ऑरेंज ये वाला है, ओके, ऑरेंज, ओके, करेक्ट। सेकंड, थर्ड में ग्रीन, ग्रीन ऑरेंज, सॉरी ग्रीन व्हाइट, ग्रीन व्हाइट, ये आपकी कलर कोडिंग होती है, ग्रीन व्हाइट। और सिक्स में, सिक्स में ग्रीन, ये आपका हो गया
कलर कोडिंग। तो ऑरेंज व्हाइट से डेटा ट्रांसफर होगा तो इधर रिसीव होगा, 3 और 4 से डेटा रिसीव होगा तो इधर ट्रांसमिट होगा। ठीक है। हम्म, स्ट्रेट केबल का मतलब होता है कि 1 to 1। ठीक है। मतलब 1 पिन है तो 1 से कनेक्टेड होगा, 2 पिन है तो 2 पिन से कनेक्टेड होगा। ठीक है। सेकंड, ये तो हो गया हमारा। ठीक है, अब मैं पूरे 8 पिन का कर रहा हूँ। तो 8 पिन का, देन उसके बाद से मेरा क्या आ गया यहाँ पे, ब्लू। ब्लू लो आप यहाँ पे, क्या आएगा, ब्लू। हम्म, ब्लू। ठीक है। फिर उसके बाद से आपका यहाँ पे आ जाएगा आपका ब्लू एंड व्हाइट। हम्म, ब्लू एंड व्हाइट। ओके। ब्लू एंड व्हाइट। अब देखो, आप देखो, पहले स्टार्ट करो 1 से, क्या हो गया, व्हाइट, ऑरेंज, ऑरेंज एंड फिर व्हाइट। डार्क, ओके। फिर डार्क ग्रीन, डार्क ऑरेंज, फिर ऑरेंज, सॉरी ग्रीन व्हाइट, ग्रीन फिर ग्रीन ब्लू, व्हाइट। फिर ब्लू, ब्लू फिर व्हाइट। व्हाइट। मतलब सबसे ऊपर ना व्हाइट, व्हाइट का कॉम्बिनेशन ऊपर रहेगा। ओके। राइट सो है। ये हाँ, ये जो कलर कोडिंग होती है ये करेक्ट कलर कोडिंग है। ठीक है। उसके बाद का आपका आएगा ब्राउन, 7 नंबर, ब्राउन, व्हाइट। ठीक है। सिंगल कलर के बाद डबल कलर होगा। ओके, डबल कलर होगा, देन उसके बाद से ब्राउन। ये स्ट्रेट केबल हो गया उसके। ये हो गया स्ट्रेट केबल। इंटरनेट पे चेक करो आप, ये देखो, फर्स्ट में व्हाइट ऑरेंज, सेकंड में क्या है, या ऑरेंज। ऑरेंज। ठीक है। या थर्ड में ब्लू ऑरेंज। ब्लू व्हाइट। व्हाइट ग्रीन। ओ, ठीक थर्ड है। में। हाँ, यहाँ देखो ना, ये देखो, ये नीचे ओके ओके ओके। व्हाइट ऑरेंज, ये देखो। राइट, व्हाइट ऑरेंज। हाँ, ये जो कलर कोडिंग है ना, ये दूसरे केबल कलर कोडिंग है। ठीक है। मेन यहाँ पे देखो, ये कलर कोडिंग है, वो कर रखा है, दूसरा कर रखा है, 1 2 3। अच्छा। ठीक है। और फिर 6, ये कलर कोडिंग वैसे कर रखा है, ऊपर नीचे करके। ठीक है। ये क्रॉस केबल का है, वो बताऊंगा, छोड़ो। ये देखो स्ट्रेट केबल का कलर कोडिंग है। इसमें क्या है, केबल को अगर आप ऐसे करोगे ना, सीधे सीधे, तो ये आपको ऐसे दिखेगा। यहाँ देख लो आप, यहाँ दिख रहा है ना, क्लियर। या ठीक है। व्हाइट लॉगिंग ऑरेंज, पैटर्न। ऑरेंज, व्हाइट ग्रीन, ब्लू, फिर ये। ठीक है। फिर ब्लू व्हाइट, फिर ग्रीन, ग्रीन किस पे, 6 नंबर पे है, फिर ये। ठीक है। राइट राइट। हम्म। देखो, ये स्ट्रेट केबल की कलर कोडिंग जो मैंने की थी, यहाँ पे क्लियर डायग्राम है। ओके। स्ट्रेट ठीक केबल है। की ये कलर कोडिंग है, ये। उसके बाद से ये आपका है क्रॉसओवर केबल की कलर कोडिंग। ओके। ठीक ओके। ये देखो, यहाँ पे दे रखा है ऑरेंज व्हाइट, ऑरेंज व्हाइट ग्रीन, ये कलर कोडिंग। ठीक है। सेम, अब आते हैं हम ये हमारा हो गया। अब हम आते हैं किस पे, ओके। यहाँ हम लिखेंगे क्या, क्रॉस केबल। ओके। ये अब हम पढ़ेंगे है। क्रॉस ओवर केबल। ठीक है। तो क्रॉस ओवर केबल में हमारा क्या होगा, 1 जो होगा ना, वो कनेक्टेड किससे होगा, 3 से होगा।
कैसे? तो कलर कोडिंग क्या था हमारा पहले? ऑरेंज, हम ऑरेंज लेंगे। ऑरेंज पहले था। तो राइट। ऑरेंज व्हाइट, तो हम 3 से कनेक्टेड होगा 1। ओके, ये मेरा हो गया। ओके, ऑरेंज व्हाइट। थर्ड हमारा होगा, जो सेकंड होगा ना, वो मेरा कनेक्टेड किससे होगा? 6 से। ओके, अच्छा, 6 से कनेक्टेड होगा। सेकंड सिक्स है। हाँ, ओके। राइट। थर्ड में मेरे क्या आता है? ग्रीन। और तो तीसरा जो 3 नंबर होगा ना, वो कनेक्टेड होगा मेरा किससे? 1 से। ये क्या होगा? क्रॉस ओवर ना। व्हाइट ग्रीन। ओके, थर्ड जो होगा 6 नंबर। ओके, ये 6 है ना, तो 6 मेरा किससे होगा? ये 2 से। इस टाइप, ओके। इसको हम कहते हैं क्रॉस ओवर केबल। यो, क्रॉस ओवर के बाद। राइट, यहाँ देखो क्रॉस ओवर केबल, ये देखो क्रॉस ओवर केबल है ना, इसने क्या कर रखा है? ये देखो इसने क्या कर रहा है, क्रॉस ओवर केबल ये पहला है ना, तो इसने क्या किया? ये व्हाइट ले लिया है, ठीक है। यहाँ देखो इसने क्या किया, यहाँ पे ये तो स्ट्रेट है, ये क्रॉस ओवर केबल में इसने यहाँ पे पहले क्या, इसने ग्रीन यहाँ पे डालना था इसको, ये सॉरी ग्रीन कह रहा हूँ, इसको ऑरेंज यहाँ पे डालना था, बट ऑरेंज नहीं, इस साइड से इसने ले लिया, ये देखो इस साइड से, ठीक है। हम्म। इस साइड से आप देखोगे ना, तो पहला क्या है? 1 किस में कनेक्टेड है? तीसरे में। ये देखो टी तीसरे में। एक्स, टी एक्स, ये ये देखो यहाँ पे, ये एक चीज ये देख लो, मैंने ये बताया था ना, टी एक्स का मतलब होता है ट्रांसमिशन, ट्रांसमिट। ओके, और आर एक्स का मतलब होता ओके। है रिसीव। तो ये देखो, एक साइड अगर टी एक्स है, तो Abu, इसका can दूसरा we साइड use क्या your होगा? green आर screwdriver, एक्स होगा। please? कंफर्म? Can we please ठीक है, use your या हाँ जी। अगर इस साइड देखो ये क्या है? आर एक्स है, we please तो use इसका your दूसरा yellow साइड क्या होगा? टी एक्स screwdriver, होगा। your green one? राइट, तो ये देखो यहाँ पे ये ऑरेंज तीसरे में गया, सेकंड नंबर जो था वो किस में गया? 6 में। ओके, Abu, जो 3 है, ये ग्रीन can you किस में please गया? use फर्स्ट your में गया। yellow screwdriver? Thank you. और 6 What is नंबर it? है, ये गया What? 2 में। और बाकी जो केबल है वो स्ट्रेट रहेंगी, सेम टू सेम। ओके राइट, जी। हम्म। तो इसलिए मैंने यहाँ पे स्ट्रेट, यहाँ पे स्ट्रेट मैंने नहीं दिखाया, क्योंकि स्ट्रेट तो वो बैक टू बैक स्ट्रेट रहेगी। ओके। करेक्ट, ये हो गया। थर्ड आता है मेरा रोल ओवर केबल। ओके, रोल ओवर केबल में मैं आप बता देता हूँ रोल ओवर केबल होता क्या है, थोड़ा सा आप ये कलर कोडिंग तो समझ गए ना आप? हाँ हाँ, मैं समझ गई, इसको मैं गूगल से भी निकाल लूंगा। पर मैं इसकी कैसा काम करता है ये आपसे सेंस दे दिया मेरे को अभी। हम्म, इसमें टी इसका एक्स, सेंस दे दिया। टी एक्स हाँ, टी एक्स प्लस माइनस में जो वो था, आर प्लस एक्स टी माइनस क्या एक्स। होता है? प्लस माइनस रिसीविंग होता है, रिसीविंग में ट्रांसमिशन डेटा का जो एक, अब जैसे होता है वो देखे हो इलेक्ट्रिकल में कैसे होता है, ये प्लस ठीक। और माइनस, अच्छा, नेगेटिव एंड पॉजिटिव ऐसे नेगेटिव बोल रहे नेगेटिव एंड पॉजिटिव। तो इसके अंदर भी जैसे दो हो? केबल कनेक्टेड है ना एक दूसरे से, तो एक में पॉजिटिव वेव, एक में नेगेटिव वेव। ओके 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 ओके। हाँ, तो इसमें वो होता है वैसे ही, जैसे बैटरी ठीक होती है ना, ठीक। तो बैटरी होती है ऐसे, देखे हो ना, बैटरी, बैटरी के ऊपर ऐसा राइट गोल राइट सा राइट। होता है, तो गोल वाला प्लस जो और होता है ये माइनस, प्लस प्लस और होता है, माइनस। और जो नीचे वाला होता है वो माइनस होता है, माइनस होता है। राइट राइट। तो वैसे केबल है ये, एक तरह से मान लो केबल है ये, ऐसे केबल है। तो ये क्या करेगा? ये ट्रांसमिट करेगा, तो नीचे वाला रिसीविंग करेगा। ठीक है, समझ गया मैं यार। माइनस ठीक है, प्लस अगर उल्टा लगाएंगे तो नहीं चलेगा वो। हाँ। ओके, तो अब हमारे पास 1 मिनट है, जल्दी जल्दी हाँ जी। करते हैं। ठीक है, ये मेरा क्या हम्म। है? ये मेरा जो है वो क्या है? रोल ओवर केबल। रोल ओवर में क्या होगा कि जो 1 नंबर होगा ना, वो 8 नंबर से कनेक्टेड होगा, 2 नंबर होगा वो हम्म। 7 नंबर से कनेक्टेड होगा, ठीक है। तीन हम्म। नंबर होगा वो 6 नंबर से कनेक्टेड होगा, 4 नंबर होगा वो 5 नंबर से कनेक्टेड होगा, 5 नंबर होगा वो 4 से, छह 6 नंबर होगा चार से। ओके। वो 3 से, ओके, 7 होगा